हे दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पक्षियों के बारे में बात करेंगे, उनके वर्ड मीनिंग के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला वर्ड है तोता। तोते को इंग्लिश में पैरट बोलते हैं, PARROT। मुर्गा, मुर्गे को इंग्लिश में कॉक बोलते हैं, COCK यानी कॉक। कॉक मतलब मुर्गा। नेक्स्ट वर्ड है मोर। मोर को पिकॉक बोलते हैं, PEACOCK पिकॉक। पिकॉक मतलब मोर। अगला वर्ड है उल्लू। उल्लू को आउल बोलते हैं, OWL आउल। आउल मतलब उल्लू। नेक्स्ट वर्ड है कबूतर। कबूतर को हम पिजन बोलते हैं, PIGON पिजन। पिजन मतलब कबूतर। अगला शब्द है मुर्गी। मुर्गी को हम हैन बोलते हैं, HEN हैन। हैन मतलब मुर्गी। बच्चों, मुर्गी अंडे देती है। अगला शब्द है कौवा। कौवे को हम क्रो बोलते हैं, CROW क्रो। क्रो मतलब कौवा। कौवे पे ही वो मटके वाली कहानी बनी जिसमें पानी पी जाता है वो। अगला पक्षी है हंस। हंस। हंस को हम स्वैन बोलते हैं, SWAN स्वैन। स्वैन मतलब हंस, SWAN स्वैन। स्वैन मतलब हंस। अगला पक्षी है बत्तख। बत्तख को हम डक बोलते हैं। डक की स्पेलिंग होती है DUCK डक। डक मतलब बत्तख। अगला पक्षी कोयल है। कोयल को हम कुक्कू बोलते हैं। कुक्कू की स्पेलिंग होती है CUCKOO कुक्कू। कुक्कू मतलब कोयल। अगले पक्षी का नाम है सारस। सारस को हम क्रेन बोलते हैं, क्रेन। क्रेन की स्पेलिंग होती है CRANE क्रेन। क्रेन मतलब सारस। अगला शब्द है चील। चील। चील को हम ईगल बोलते हैं, ईगल। ईगल की स्पेलिंग होती है EAGLE ईगल। ईगल मतलब चील। बटेर एक तरह का पक्षी होता है जिसे हम क्वेल बोलते हैं, QUAIL क्वेल। दोबारा बोलता हूँ, QUAIL क्वेल। क्वेल मतलब बटेर। ये पक्षी शुतुरमुर्ग कहलाता है। शुतुरमुर्ग के अंडे बहुत बड़े होते हैं, आप जानते ही हैं। शुतुरमुर्ग को हम ओस्ट्रिच बोलते हैं, OSTRICH ओस्ट्रिच। ओस्ट्रिच मतलब शुतुरमुर्ग। तो दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करके अपने लिए एक अच्छे चैनल का चुनाव करें। धन्यवाद।